एक्टिंग करना है, सिर्फ आपको इतना बोलना है, वीडियो सुनिए ना को पापा, अंदर देखो। 500 रुपए दीजिए ना, पिकनिक पे जाना बहुत ही है, funny बस आपको वीडियो इतना है। बोलना है। रेडी? वीडियो Action! अच्छी लगे तो लाइक एंड सुनिए ना सब्सक्राइब पापा, कर दे। 500 रुपए दीजिए ना, पिकनिक पे जाना है। सुनिए ना पापा, 500 रुपए दीजिए ना, पिकनिक पे जाना है। सुनिए ना पापा। बहुत ही साला, बाप से ऊंचा आवाज में बात कैसे किया रे? अरे पापा, हम लोग तो सिर्फ एक्टिंग कर रहे हैं। पहले तू ये बता, बाप से ऊंचा आवाज में बात कैसे किया? साला। खत्म।